नारियल का तेल, कोकोनट ऑयल डाल करके उसको अच्छे से मिक्स करके अपनी नाभि में लगाओ और अंडर आर्म में अच्छे से बच्चों को लगाओगे तो उनका विकास अच्छा होगा। बच्चों को लगाओगे तो उसकी सेहत अच्छी होगी। बच्चों को लगाओगे तो उनको जो बार बार ये होते हैं ना, किसी को लूज मोशन हो गया, किसी को कुछ हो गया, किसी को कुछ हो गया, पेट में दर्द हो गया, तो ये नाभि सिस्टम उसका सही रहेगा और हाइट का विकास अच्छा होगा, सेहत अच्छी होगी, हेयर अच्छे होंगे, निगाह अच्छी होगी, नजर उनकी अच्छी होगी। फिर आप कहोगे कब लगाएं, क्योंकि ये तो पूछना बनता है। ये रात को सोने से पहले और सुबह नहाने के बाद।